अलहमदिल्लाबीआलमीन वसला तो वसलाम अला रसूल करीम ये दो वीडियो हैं दो विलाग्स हैं जो जकवात के बारे में है मेरे बहनों मेरी बेटियों और मेरे भाइयों अज़ीज़ों ये ज़रूर सुनने दोनों आपको ना. एक ये तकरीबन पाँच छः मिनट का है और एक तकरीबन दस बारह मिनट का होगा ये ना बहुत लाजमी है क्योंकि ज़कवात ऐसी चीज़ है जिसे हम बहुत भूले हुए हैं और याद रखिए हमारा ईमान भी है ये तो हो सकता है कि सूरज निकले और उसमें रोशनी ना हो मगर ये नहीं हो सकता कि जो अल्लाह और उसके रसूल ने कह दिया है वो ना हो जितनी बड़ी बड़ी वईदें अल्लाह ने सुनाई हैं इसके लिए ये ज़रूर होंगी हमारे साथ अगर हमने अपने माल में से सकात नहीं निकाली तो बीबी आयशा उम्रमोमिन कहती हैं एक दिन बकरी ज़िबाह हुई अल्लाह के रसूल जब वापस आए मुझसे पूछा आयशा बकरी के गोश्त का क्या माजरा है मैंने कहा अल्लाह के रसूल सारा गोश्त तकसीम हो गया ये एक दस्ती बाकी बची है आप वसल्लम ने आयशा इस दस्ती के इलावा जो कुछ तकसीम हो गया वही बाकी बचा है यानी अंदाज़ा लगाइए कितना बड़ा सबक़ है हमारे लिए कि जो फ़ीस बीली हम खर्च कर देते हैं वही बाकी बचा हुआ है हमारे लिए ना ये ज़कवात मेरे भाइयों जीज़ों इस अल्लाह ने इसलिए हम पर जो है फ़र्ज़ की है कि हमारे दिल में हमारे दिल में जो लालच की जड़ें और जो तंग दिली की झाड़ झंकार पैदा हो गई हैं वो इस ज़क़़़़़त के ज़रिए अल्लाह साफ़ करना चाहता है और ये मुमकिन ही नहीं है जब तक ये रूह हमारे हमारी रूह में ना उतर जाए ये बात हम अल्लाह के बंदों को दे ही नहीं सकते जब तक हम इस पर ईमान ना ला ले आए और हमारे दिल में ये रासिक हो जाए कि जो कुछ अल्लाह ने हमें दिया है ये उसकी नियमतें हैं इसको हम उसके बंदों पर ख़र्च करके अपनी ज़िंदगी और आखरत रोशन कर लें अबू ज़र रजी अल्लाह तन कहते हैं मैं एक दिन रसूल अल्लाह वसम की ख़िदमत में हाजिर हुआ आप काबे में काबे के साय में लेटे हुए थे मुझे देखते ही कहने लगे ज़बरदस्त घाटे में हैं वो लोग अल्लाह वक्त पर बहुत ही खसारे और घाटे में हैं वह लोग मैंने फरमाया मेरे माँ बाप आप पर क़ुरबान हों कौन हैं वह लोग फरमाया वो लोग जो ख़ुशहाल और पैसे वाले लोग हैं अल्लाह पर वो लोग जो खुशहाल हैं और पैसे वाले लोग हैं वो बहुत ही घाटे में हैं अबू जर सिवाय उनके जो अपने माल में से दाएं बाएं देखकर आगे पीछे देखकर इस माल में से खर्च कर देते हैं मगर बहुत कम हैं वो लोग खुदा करे हम और आप उन लोगों में से ना हो यही पैगाम है इस वीडियो का गौर से देखिए भाई और अजीज़ों जो अल्लाह ने मैं फिर बता रहा हूँ कि अल्लाह ने जो वईदें की हैं वो हमें ज़रूर फेस करनी पड़ेंगी अगर हमने उसका ये माल जो उसने हमें दिया है जकवात की मद में अगर हम ना खर्च करें मैं फिर कह रहा हूँ ये चार पाँच मिनट की वीडियो है इसके बाद एक और वीडियो है जिसका अनवान होगा अंगारों से दहकते कंगन ये आप ज़रूर देखिए भाई और सोचिए ज़रूर जो हमारे पास माल है हम इसकी ज़कवात देते हैं या नहीं देते हैं अगर आज तक नहीं दी तो अल्लाह हमें माफ़ करे इस जबा देकर अल्लाह से वादा करें कि आप और हम ज़रूर अपने माल की ज्वात देंगे वमा वा आखिर दावाना अनिलहमदल्लाबीम